मेरे को नेक भी अपनी बहुत ठीक लग रही है और स्लीप में तो डेफिनेटली बहुत फ़र्क आ गया। बहुत इफ़ेक्टिव ट्रीटमेंट है ये। मेरे साथ में पेशेंट हैं, ये दिल्ली से आते हैं मेरे पास में। इनका स्लीपिंग डिसऑर्डर है। स्लीपिंग डिसऑर्डर की वजह से इनको काफ़ी स्लीपिंग डिसऑर्डर मतलब कि इनको काफ़ी नींद का प्रॉब्लम होता है। पहले इनका नींद 2 या 3 घंटे का ही था, फिर उन्होंने थोड़ा सा योगा शुरू किया, भामरी प्राणायाम ब्राह्मणी प्राणायाम और साथ में योग योग निद्रा। निद्रा। उससे थोड़ा बेटर हुआ, लेकिन स्टिल अभी भी साउंड स्लीप नहीं था। कि डॉक्टर मेरे पास में कैरोप्रैक्टर ट्रीटमेंट के लिए आए थे। उनको पता चला कि इस तरह का ट्रीटमेंट हम करते हैं, तो इन्होंने अपने मॉम को बोला कि आप एक बार 2 बार ट्रीटमेंट करा के देखो। अभी इनको ये 2 टाइम्स ऑलरेडी विजिट कर चुके हैं मेरे पास, ये 3rd टाइम ये विजिट कर रहे हैं। 2 वीक्स पहले भी और वीकली वंस इन अ वीक ऑलमोस्ट आ रहे हैं मेरे पास में। तो ये 3rd टाइम ही आ रहे हैं मेरे पास में। अभी मैं खुद इनसे पूछ लेता हूँ कि आपको कैसा लग रहा है अभी। नहीं, और बहुत बेटर। नेक बहुत बेटर लग रही है। स्ट्रेस लेवल फील होता था यहाँ पे, वो बहुत कम है। ओके। जो मेजर इशू के साथ में आप आए थे, नेक पेन शोल्डर तो आपका था ही, लेकिन जो मेजर इशू जिस ट्रीटमेंट के लिए आप आए थे वो था आपका स्लीपिंग डिसऑर्डर। हाँ, इम्प्रूव होना शुरू हो गया है। हाँ। अभी पहले से काफ़ी फर्क है। हाँ, तो अभी इनका काफ़ी बेटर हो गया स्लीपिंग डिसऑर्डर। पहले इनका हर 1 घंटे में ब्रेक होता था नींद, अभी ये है कि पूरी रात में 2 या 3 बार, कभी कभी 3 बार, कभी 2 बार ब्रेक हो रहा है अभी स्लीप। ग्रेजुअली अभी मैंने इनको बोला है कि मेरे साथ में 3 या 4 बार और ट्रीटमेंट देना पड़ेगा, तब जाके ये कम्प्लीटली आपका ठीक होगा। तो ये ऐसा नहीं है कि ये एक बार कम्प्लीटली ठीक हो गया उसके बाद में ठीक 100% हो जाएगा। इन्हें उसके लिए फिर भी कुछ एक्सरसाइजेस और जो योगा ये कर रहे हैं उनको करते रहना पड़ेगा। बट हाँ, ऑफकोर्स जो स्लीप के लिए आप जो योग निद्रा वगैरह सुन रहे हैं वो उसकी रिक्वायरमेंट अभी धीरे धीरे कम हो रही है और भी खत्म हो जाएगा वो, ठीक है। बट स्टिल ब्रीदिंग एक्सरसाइज इनको रेगुलर जो आप कर रहे हैं, आपके हाँ, योगा प्राणायाम जो आप कर रहे हैं वो आपको रेगुलर करना है। रीज़न इसका सबसे बड़ा ये होता है स्लीपिंग डिसऑर्डर का, एक तो आपका ऑफकोर्स टेंशन, स्ट्रेस इज वन ऑफ द मेजर फैक्टर होता है, इसकी वजह से ये प्रॉब्लम होता है। दूसरा क्या होता है, आपका जो फेस की मसल्स है और जो नेक की मसल है, ये दोनों तरफ की मसल्स टाइट हो जाती हैं। तो आपने देखा कि मैं हमेशा आपके नेक की मसल्स को रिलीज करता हूँ, स्पेशली TMJ, ये टेम्पो मैंडिबुलर जॉइंट बोलते हैं, ये दोनों तरफ से टाइट होना शुरू हो जाता है, उसकी वजह से आपको प्रॉब्लम होता है। उसी से स्नोरिंग शुरू होती है, स्नोरिंग भी इसका ही एक पार्ट है, ठीक है। तो स्नोरिंग भी बेटर हो जाती है इससे। अच्छा, आपका स्नोरिंग में कुछ फर्क आया? आपके हस्बैंड ने बोला कि अभी थोड़ा आपको आवाज़ में कम आई? ये नहीं पता, वो तो सो जाते हैं। लंबा सांस लो, छोड़ो, स्ट्रेट स्ट्रेट, होल्ड इट, उल्टा लेके रिलैक्स छोड़ो, बिल्कुल रिलैक्स छोड़ो, ब्रीद इन आउट, गर्दन बीच में, रिलैक्स, ब्रीद इन, रिलैक्स। अभी यहाँ पे नेक का एडजस्टमेंट इम्पोर्टेंट है, ठीक है। ये तो जस्ट बॉडी को अलाइन करने के लिए बाकी एडजस्टमेंट मैं कर रहा था, लेकिन नेक का एडजस्टमेंट इसलिए इम्पोर्टेंट है कि इट इज़ अटैच फ्रॉम द योर होल आइज लेवल, ईयर लेवल, ऑल दिस लेवल। तो इसको रिलीज़ करना इम्पोर्टेंट होता है, इसका एडजस्टमेंट इम्पोर्टेंट है। तभी आप बोल रहे हैं ना कि अभी शोल्डर नेक आपका काफ़ी बेटर लग रहा है, क्योंकि मेरा पूरा फोकस, ऑफकोर्स जब हम एडजस्टमेंट करते हैं, अलाइनमेंट करते हैं, तो ऐसा नहीं है कि हम सिर्फ नेक, अगर आपको स्लीपिंग इशू है तो नेक का ही दें, ट्रीटमेंट हमें होल बॉडी का करना पड़ता है। वी आर ट्रीटिंग होल बॉडी इज़ अ वन पार्ट। वी आर नॉट, मतलब ऐसे नहीं करते हैं हम जैसे कि सिर्फ नी में पेन है तो नी को ही ट्रीट करेंगे। वी हैव टू ट्रीट होल, बिकॉज वंस द बॉडी इज अलाइन देन एवरीथिंग इज सेम पोजिशन। आप सब कुछ ठीक करते रहे, आपको सैक्रम अलाइंड नहीं है तो इट विल नॉट वर्क प्रॉपरली। सो वी हैव टू कीप इट एवरीथिंग इन द न्यूट्रल एंड अलाइंड पोजिशन। रिलैक्स, C1, relax,
Relax. Breathe in. Breathe in. Breathe in. Relax. Breathe in. Pain है? Very good. ये भी ठीक है, ये भी ठीक है. सिर्फ C4, C5 लेवल पे. Relax. Up. Side bend. Breathe in. Breathe out. Relax. छोड़ो बिल्कुल आप. Breathe in. छोड़ो. बेटर. मूवमेंट बेटर लग रहा है. अभी मैं क्या करने वाला हूँ, आपका जो स्केलेनी मसल है इसको रिलीज करूँगा. ये स्टेर्नोक्रेनियम स्टेरॉइड है, इसको रिलीज करूँगा. देन TMJ रिलीज करूँगा. TMJ रिलीज करने के लिए आपका इधर का जो मसल्स है, इसको मैसेटर बोलते हैं, बक्सिनेटर मैसेटर, इनको भी रिलीज करना पड़ेगा. इनको मैं रिलीज करूँगा अभी. ठीक है. Relax. Breathe in, out. ये जो बोन है इसको बोलते हैं स्फेनोइड. ये आपके हेड से कनेक्टेड है और इसी के नीचे आपका पिट्यूटरी ग्लैंड है. तो जब मैं इसको रिलीज़ कर रहा हूँ तो आपके पिट्यूटरी ग्लैंड को रिलैक्स हो रहा है. जैसे ही आपका पिट्यूटरी ग्लैंड रिलैक्स होता है तो रिलैक्स हार्मोन रिलीज़ करना शुरू कर देता है. उससे आपका काफ़ी बेटर हो जाता है. तो जिसको हेडेक है, नोजिया, वॉमिटिंग, इस तरह की फीलिंग आती है, तो अगर उनका हम इस स्फेनोइड बोन को थोड़ा सा करेक्शन करते हैं तो धीरे धीरे बेटर होना शुरू हो जाता है. ठीक है. तो मैं इसका करेक्शन कर रहा हूँ अभी. काफ़ी पेन था लास्ट टाइम, आपको प्रेस करने पे आप चिल्ला रहे थे. ये काफ़ी बेटर है. राइट. अब पेन नहीं है ना? बेटर है बहुत. ठीक है. अभी मैं पीछे से नीचे रखो हाथ को. रिलैक्स छोड़ दो बिल्कुल. ब्रीदिंग. हाँ. तो ये ट्रीटमेंट जो है आपका स्लीपिंग डिसऑर्डर, माइग्रेन, हेडेक, नोजिया, वोमिटिंग, जितने भी, इवन दो टेनाइटिस जिसमें ईयर में आपको आवाज़ आती है कंटिन्यूसली, बिस्लिंग साउंड होता है, उन सब में काम करता है इस तरह का ट्रीटमेंट. तो आपका काफ़ी रिलैक्स हो जाता है मसल्स ना, पूरा ब्रेन बिल्कुल रिलीज़ हो जाता है और आपको स्लीपिंग जैसा फील होता होगा, जैसे नींद आ रही हो. मैं आपके ये TMJ के पास में, तो ये TMJ पे लगाया. ये मैंने आपके, तो मैं ये मैसेटर पे लगा रहा हूँ, बक्सिनेटर पे लगाया, मैसेटर के दूसरे पॉइंट पे लगा रहा हूँ. ठीक है. साथ में टेरिगोइड, ये लेटरल टेरिगोइड है, यहाँ पे लेटरल टेरिगोइड पे लगा रहा हूँ दोनों साइड में. इस तरह से मसल्स, तो इनको मसल्स को रिलैक्स करने के लिए TMJ के साथ में उन पे सब पे लगा रहा हूँ. तो अभी ये ट्रीटमेंट हो गया आपका. हाँ जी. अभी कैसा फील कर रहे हैं आप? बहुत बहुत बेटर. मेरे को नेक भी अपनी बहुत ठीक लग रही है और स्लीप में तो डेफिनेटली बहुत फ़र्क आ गया, और थॉट्स में और पीसफुलनेस में. नहीं, बहुत इफेक्टिव ट्रीटमेंट है ये. आई एम वेरी हैप्पी. अच्छा, लोगों के दिमाग में रहता है कि निडल लगाते तो उससे पेन होता है, तो नहीं, बहुत थोड़ा सा पेन होता है. उतना पेन जितना आप इंजेक्शन लेते हुए, कोविड के इंजेक्शन लेते हुए लिया था, बस उतना ही पेन होता है. बिल्कुल हल्का. इवन दो, क्योंकि जो वो निडल का डायमीटर है उससे बहुत थिन होता है. वो जितना एक नॉर्मल निडल का थिन डायमीटर होता है, उससे उतना 10 निडल के इक्वल एक निडल का डायमीटर है. तो आपका जितना नॉर्मल इंजेक्शन निडल है उसका 10 टाइम मोर डायमीटर है ये नॉर्मल निडल से. नहीं, तो बहुत हल्का. हाँ. पेनिट्रेट करते, जब इंसर्ट करते तो किसी पॉइंट पे पेन होगा, अदरवाइज हाँ, सब जगह नहीं होता. प्रिक लगती है बिल्कुल से हल्की सी,
तो लोगों के दिमाग में ये रहता है कि पेन होगा। हाँ नहीं, पहली बार तो आपने जब बहुत सारी नीडल्स लगाई थी। हाँ, जैसे जैसे इम्प्रूवमेंट आते जा रहा है वैसे वैसे धीरे धीरे और ट्रीटमेंट ड्यूरेशन और सब चीजें कम करते नहीं, और लगने के बाद तो पता भी नहीं चलता, फिर निकालने टाइम फिर हल्का सा प्रिक वही फील होता है और कुछ नहीं। ठीक है, ऑलराइट, थैंक यू।